स्टूडेंट्स कौन तुम्हें जानिछ रेफ्रिजरेटर किपरि उद्भावित होइथिला। रेफ्रिजरेटर जहाँ आज प्रत्येक रोषेई घरे एक मुख्य जिनिस प्रथम थर पर 1834 मसीह अमेरिकीय उद्भावक जैकब पर्किन्स द्वारा उद्भावित होइथिला। प्रारंभिक शीतलीकरण कौशल शह शह वर्ष पुराणा पर्किन्स प्रथम व्यक्ति थिले जी एक व्यावहारिक बाष्प संकोचन रेफ्रिजरेशन सिस्टम निर्माण करथिले। यह अमेरिका रे होइथिला एवं यह प्रतिदिन आमे व्यवहार करुथिबा आधुनिक फ्रिज पई मूलदुआ पकाइथिला। आइस बॉक्स रो स्मार्ट रेफ्रिजरेटर पर्यंत यही अमेरिकीय उद्भावन बहुत आगको बढ़ी। खाद्य संरक्षण पर यह एक मुख्य भूमिका ग्रहण करिछि। जदि आपण ए विषय आगु जानिथिले तेबे हमकु कमेंट करी जणैबे एवं एही भली आहुरी रोचक तथ्य जानिबा पई हम चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करि नियंतु।